जय माता दी, जय श्री बालाजी। आज माता रानी का बड़ा ही सुंदर भव्य कीर्तन श्री बालाजी महाराज का नए साल के उपलक्ष्य में होने जा रहे हैं और माता रानी का दरबार, श्री बालाजी महाराज का दरबार सजने के लिए तैयार है और बस अभी हम निकलने जा रहे हैं माता रानी के प्रोग्राम के लिए। आओ चलो आपको भी दिखाते हैं माता रानी का बड़ा ही सुंदर भव्य पावन कीर्तन जो कि श्री बालाजी महाराज का राम दरबार सजने जा रहा है वर्ष के उपलक्ष्य में। माता रानी का दरबार लगना स्टार्ट हो चुका है और लगभग फाइनल होने वाला है। ये भाई लगे हुए पीछे दरबार लगाने के लिए और बहुत जल्दी दरबार लग के तैयार होएगा। आपको दर्शन कराते हैं श्री बालाजी महाराज का। कुछ ही देर में पावन ज्योति प्रचंड होगी और ये बच्चे सभी तैयार खड़े हैं माता रानी का दरबार देखने के लिए, श्री बालाजी महाराज का दरबार देखने के लिए। और ये भाई लगे हुए हैं पीछे दरबार को रेडी करने में। आइए चंद मिनटों में महारानी का दरबार तैयार हो। ये भाई लगभग दरबार लग चुका है, बस मूर्तियाँ सेटअप करने बाकी है। ये आज के हमारे प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर हैं धूम भाई। ये आज के हमारे प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर हैं धूम भाई, बड़े अच्छे म्यूजिशियन प्लेयर। ये अपने अंकित भाई कैमरा देख कर लुकते हुए। यहाँ पे डिस्कस चली हुई है भाई, वालों को तो पता नहीं क्या होगा। ये राम दरबार आज 9 वर्ष के उपलक्ष्य में माँ भगवती का गुणगान, श्री बालाजी महाराज का गुणगान, जो कि हमारा 9 मूर्ति का दरबार का सेटअप ये लग चुका है और 4 टॉप 2 मॉनिटर का साउंड का सेटअप है, जिसमें हमने एक मशीन SLVBL7 और एक बिजटोन 1500 वाट का यूज़ किया, जिसमें यामा मिक्सर और विद स्टेबलाइजर हमने यूज़ किया और 4 टॉप का हमारा सेटअप है। मैं फिर आ गया भाई। ये फिर से हमारे प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर, ये हमारे ढोलक प्लेयर, ये हमारे मोंटी जी, चलो भाई लगाओ भाई, हमारे और ये तैयार हो चुका है दरबार। इसलिए में 34% होने जा रही है। आइए प्रोग्राम की झलक दिखाते हैं, साउंड चेक। उठाना दो हाथ से, हो राखी तू ख्याल बाबा, हो राखी तू ख्याल बाबा। मने तो सुनता नहीं बाबा ने कितने सुनेगा। उठाइए दोनों हाथ सीधे और ताली बजा के, हो राखी तू ख्याल बाबा मेरे घर का, राखी तू ख्याल बाबा मेरे घर का। बजरंग बली का इनकी भक्ति का क्या कहना, इनकी शक्ति का क्या कहना। करो बालाजी महाराज की। अब देखते हैं कौन कौन बालाजी महाराज को मानते हैं। क्या कि दुनिया में तो भाई
भाई पहुंच गए हम घर पे भी। सुबह के बज रहे 6 है और ये करने लग रही गाड़ी खाली। यो भाई अंकित साढ़े में कति दुखी हो रहा है, कमर में बेचारा लाग रहा है, कमर कुमर उड़ गया, गाड़ी लोड करने लग गए भाई। सवेरे 6 बजे ही फ्री हो गए ना, हम गोदाम पे पहुंच गए थे। गोदाम पे मानसू भाई ये गाड़ी लोड खाली करके और फिर सोएंगे, रेस्ट करेंगे भाई। ये भाई फटाफट ये भाई गाड़ी खाली कर देंगे, फिर जाकर सो जाएंगे, फिर गुड मॉर्निंग हो जाएगी हमारी, गुड नाइट, और फिर हम सोएंगे। भाई लोग गुड मॉर्निंग हमारी गुड नाइट, जाकर सो के गाड़ी खाली करके सुबह के 6 बजे भाई। ठंड ज़्यादा हो रही है, ठंड बहुत हो रही है भाई, कितनी टोपा टोपा पर करना पड़ा। अंकित भाई तो मुंह में कंबल भी ओढ़ रहा है। मुंह दे ले तुम भाई कितने कमर कुमर उड़ गया, कितने सेट हो रहा है पूरा। मुंह ढका भी इनकी भाई है, अगला ही है तुमने भी अगला ही है। यो हिसाब भाई आती इसने कितने भी प्रोग्राम कराया हो, अगला ही में छेड़ा के नहीं भाई, पक्का भाई साहब। यो हिसाब भाई है इसका छेड़ा लगे अभी तू पे जो कोड़ पर का बोच अंडर लग रहा है, तगड़ी दाब लग रही है। आप अभी छक्का कहेंगे।